नाही यार अंकित मालिक कमवा फसल वो पैसा इतनी पर मिले तो इतनी पर वो पैसा मिले अलग पैसा, लेकिन वही पैसा वाला प्रति पैसा हम दे देंगे तो पहले में रखने दो। वो तो पैसा इतनी पर में जमा भेजना है तो 10 जुलाई है ना 6:29 को 6:30 बजे नहीं 200 रुपया 300 रुपया देगा 500 200 काले इनका 6 रुपया जालू अपने महीने जैसे काले अंतर में 100 रुपया मिला, एक जगह चीनी का 100 रुपया, 50 रुपया, 250 और ये 300 रुपया फसल है, ये 300 रुपया फसल है। तो ये पैसा अपने पास आए ना अपने दिन 6:30 बजे और मैंने चाह देवी खाने खुले रहने तो बेच कर सकती है वही बहाने लाली तुमने आलू मन खा लिया लाली जब कुछ फ्लेवर बनाओ तो तुरंत दे लाली जा ना जब खुश रहती ना तो 10 के दिन में जा तो कुछ क्या बोलते के बाद जा हाँ ये
बंद केलं तर जेवण देख